Nature is the ultimate artist, constantly painting the world with the vibrant colors and serene landscapes. It provides us with the essential resources for life, clean air, fresh water, fresh food, and afford peace to the mind. So we must plant tree that we can live safely in the world. Alright, so hey guys, welcome to my channel J Vlogs Odia. अभी मु जो जगार अच्छी जो प्लेस अच्छी मत बेसी भल लगुच से प्लेस आउटे फुल फुल नेचर अच्छी चल देखेबी चलो देखेबी सीढ़ी ऊपर केमती लगुच ऊपर पूरा फुल नेचर मस्त अच्छी मोटे ड्रोन कैमेरा थी भल था कि ड्रोन कैमेराटा ना कि ड्रोन कैमेरा थी पाका एड्रु मु ड्रोन कैमेरा उड़े था यूट्रु शेडी जा उड़े था मजा आसूची सीन एपटर सीन पूरा सुंदर अच्छी सीनटा आम जो जगार अच्छी नेचर प्लेसटा आ से नेचर प्लेस रे मन को भी शांति होची सब किसी भल लगुच नेचर आ नेचर देखा सुंदर लगुच एड्रु आउ चारिपट जुआड़ देखिली सियाड़ू खाली कोकोनट ट्री नड़िया गछ आउ जो जगार अच्छी खाली नड़िया गछ जो नड़िया तेल ये रंधा हो नड़िया तेल ये सब खाऊँ आम ओडिशा तो जानी थी ओडिशा रे खाली आम खाइबा तेल आउ नड़िया तेल यूज कर जगार खाली नड़िया गछ आउ नेचर रे मन भी बेसी खोला मन रोची आउ जते भी डिप्रेशन रहिले भी नेचर को देखिले से खुशी टे भल लगुच नेचर देखिले आउ नेचर लवर है मु आउ समस्ते नेचर लवर मु जानी समस्ते नेचर लवर आउ नेचर को समस्ते भल पाती प्रकृति नेचर होची शांत परिवेश जो शांत जो नेचर को देखिले जो आनंद लगु था प्रकृति सबुज गछलता पर्वत नदी रे भरा ए दुनिया बहुत सुंदर लगी था यही प्रकृति हमको शुद्ध वायु पानी खाद्य जगाई था से आज जत्न आने कर्तव्य प्रकृति हूँ आम पृथ्वी जहाँ गच पहाड़ नदी पशु पक्षी परिवेश को नहीं गठित प्रकृति हूँ आम श्रेष्ठ बंधु यह आमको सब सुस्थ आ खुशी रहा शिक्षा दिए। Nature is the ultimate artist, constantly painting the world with the vibrant colors and serene landscapes. It provides us with the essential resources for life, clean air, fresh water, fresh food, and afford peace to the mind. So we must plant a tree that we can live safely in the world.